अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है बकरों की खांसी के हवाले से। अमूमन बकरों की खांसी से लोग परेशान हो जाते हैं, तो हमने सोचा कि हम अपने तजुर्बे से आप लोगों को भी आगाह करें और इस परेशानी से आप लोगों को भी फ़ायदा हो हमारे तजुर्बे से। ये खांसी के सिरप जो है आम मेडिकल स्टोर से आइडिलिंग है, इसकी आखिर में हम आपको तस्वीर दे देंगे और ये आम मेडिकल स्टोर से मिल जाती है। अगर ज़्यादा खांसी हो तो ये आपने बड़े बकरे को या बकरी को 10 सीसी, दरमियाने को 6 सीसी, बच्चे को 3 सीसी और बिल्कुल पैदाइश बच्चे को 1 सीसी। और हल्की फुल्की खांसी हो तो आप इसको सलाइन इलेक्ट्रिक दे दें गुड़ के साथ, गोली बना के, जो कि ये जानवरों को मेडिकल से मिलता है। सलाइन इलेक्ट्रिक किसी भी जानवर को मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। इसको गोली बनाकर आपने गुड़ के साथ देना है ताकि वो मीठा हो तो जानवर आराम से खा लेता है, बकरा और बकरी को। और इसके अलावा हम आपको और ये सलाइन इलेक्ट्रिक की भी हम आखिरी में तस्वीर उसकी भी डाल देंगे ताकि आपको आराम से जानवरों के मेडिकल स्टोर मिल जाएगा। और अब हम आपको वक्त ज़ाया किए बगैर आपको ये बकरे को पिला के दिखाते हैं। ये जो साइड से पिलाना है इसे चलिए बोला नहीं मैंने कुछ बोलो। ये हमें सिर्फ साइड से पिलाना है, हमें इसे लेकिन डायरेक्ट सामने नहीं, ताकि सांस की नाली में ना जाए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इंशाल्लाह जो मालूमात होगी हम आपको बताएंगे वीडियो बना के। अल्लाह हाफ़िज़।